अनमार। सुनो तो, ये अली क्या कर रहे हैं? लोगों के उमूर की रसीदगी कर रहे हैं। आमदो खर्च, मौत हवादसा, हयात विलादत, ये कंकरियों की कैसी हिकायत है? बहुत सादा हिकायत है। वो जो सफेद कंकरियां हैं फकीर रियाया है, और वो काली कंकरियां मुख्तलिफ इलाकों के मालदार लोग हैं। वो जो कूजे में डाला था एक बीमार सेहरा नशीं का था, जो बैतुल माल से जिंदगी गुजार रहा था, और वो कल रात मरहूम हो गया। वो जो तुमने हटा लिया था वो क्या था? ये दो जुड़वां लड़कियां हैं जो कल सुबह फारूख नामी शख्स के घर हुई, जो घर घर जाकर लोगों के बर्तन खलाई करता है। वो दो हम हैं। मैं नहीं समझता। हो सकता है कि कूफे और बसरे की हुकूमत अली हमें दे दें। ये लीजिए। कुर्मा नहीं खाओगे? नहीं। हम ऐसी चीज से इफ्तार करना चाहते हैं जिससे अली हमेशा इफ्तार करते हैं। तुम वो नहीं खा सकते। नहीं खा सकते? हम जरूर खाएंगे। आज रात अबुल हसन खाने के बजाय पेट पर इस पत्थर को बांधेंगे। हम भी पेट पर पत्थर बांध लेंगे। समझ जाएंगे कि हम रिया कर रहे हैं। ये चराग क्यों बुझा दिया? नहीं मालूम। हमें हालात से समझौता करना चाहिए तला। अम्मार सुनो, हमारे आसिर हम सिन रसीदा हो चुके हैं। अब इस वक्त खलीफा के पास हम जरूरी काम से आए हैं। ये दो चरागों की क्या हिकायत है? पहला चराग बैतुल माल के तेल से जल रहा था जब अबुल हसन अवाम के काम में मसरूफ थे। अब जबकि आप जैसे सहाबियों से बात करेंगे, हाल अहवाल होगा, तो अपने घर का चराग इस्तेमाल करेंगे। हमारे और कूफा व बसरा की हुकूमत के दरमियान कितना फासला देख रहे हो शेख? सर से सुरैया तक। इस वक्त अहवाल पुरसी करके चलते हैं।
قبل الله اعمالكم حاجی. کیا قبول؟ کون سے اعمال؟ یہ کیا رہا دیا اشار پیمبر پر؟ تم تو ممبئی علم سے نزدیک تر ہو. میں کہاں نزدیک تر ہوں؟ دیکھ نہیں رہے سفر سے آ رہا ہوں؟ میری بھی تلاشی لو، شاید خلیفہ کو قتل کرنے والا کوئی ہتھیار نکل آئے. وہ بھی نکل آئے گا، جوش نہ کھاؤ. ذرا اپنے چچا زاد کے پاس تو جا کے دیکھو کہ کس طرح ریڑیوں پر حکومت کے عہدے بٹ رہے ہیں. تم بھی اپنے کپڑے میلے کر لو، کچھ مٹی سر و صورت پر مل لو تو تمہیں بھی مصر کی حکومت مل جائے گی. صاف صاف کیوں نہیں کہتے؟ تم سے درد دل کیا بیان کرنے لگا؟ گویا غفلت نے اپنے اصولوں کو بھول گیا. ادھر شیطان پر پتھر مارنے چلا گیا، جبکہ مجھے نہیں معلوم تھا کہ یہاں ہزاروں شیطان عربوں کے بھیس میں خلیفہ پر دن دہاڑے پتھر برسا رہے ہیں. یہودیوں کا قبرستان نہ ہوتا تو شاید خلیفہ کو اس کے گھر ہی میں دفنایا جاتا. ہم تو صرف تباہی کا مشاہدہ کر رہے تھے، اگر دخالت کرتے تو خلیفہ کے ساتھ ہم بھی مارے جاتے. آج کل جس کو بھی دیکھو یا شکایت کرتا ہے یا مشکوک ہے. زندگی میں بھی اکیلا رہا، مرا بھی تو بے یار و مددگار. لعنت اللہ علی القوم الظالمین. تمہیں کس پہ شک ہے؟ کہہ دو ہمارے قبیلے والوں سے کہ خلیفہ کے قاتل انہی کے ساتھی ہیں. سب سے پہلا فرض مقتول خلیفہ کے جانشین پر اس کا قصاص لینا ہوگا. یہ بات ہے، ہم نے تو فقط اتمام حجت کی ہے. ذرا سنے تو، تم لوگ کیوں اس نئی حکومت کا ساتھ دینے کے بجائے پیچھے ہٹتے ہو؟ ابو الحسن کا ساتھ کیوں نہیں دیتے تاکہ بگڑے ہوئے حالات کو سدھار سکے؟ اس مرگ و فریب کے شہر سے ذرا باہر تو نکلو اور ذرا جا کے تو دیکھو کتنے مفلس اور بے گھر لوگ آس لگائے بیٹھے ہیں تم جیسے مقدس صحابیوں سے مدد کی. ہم نے ہاتھ بڑھایا تھا ابن عباس، لیکن ابو الحسن نے ٹھکرا دیا. وہ چاہتے ہیں کہ تنہا اس طوفان زدہ کشتی کو ساحل تک پہنچائیں. تر اس سے اچھی اور کیا بات ہے؟ حدود الہی کو ہم لوگ جاری کریں گے. خلیفہ کا خون حلال جان کر بہایا گیا ہے. ابو الحسن کو چاہیے کہ قاتلوں کو ہمارے حوالے کر دیں. دیکھ رہے ہو ان کی کارستانیاں؟ عائشہ نے مکے میں، طلحہ و زبیر مدینے میں، یقیناً شام میں معاویہ نے بھی خون عثمان کا بدلہ لینے کی ٹھان لی ہوگی. کاش ابو الحسن مصلحت سے کام لیں. حکومتی مشاکل کا آخری حل تلوار ہے. یا اللہ، طواف کعبہ قبول حاجی. تم ابھی تک زندہ ہو مغیرہ؟ زندہ تو ہوں مگر نہ ہونے کے برابر. جب منہ میں دانت اور بدن میں طاقت نہ رہے تو انسان چلتی پھرتی لاش ہے. تھکے تھکے اتنی جلدی کہاں جا رہے ہو؟ ابو الحسن کے دیدار کے لیے. خلیفہ مقتول کے گھر نہیں جانا ہوگا؟ زیادہ ضروری کام ہے. سب خیر ہے انشاءاللہ. ایک عرصے سے عربوں کی اجلت کو دیکھ کر گھبرانے لگتا ہوں. خدا نہ خواستہ کہیں پھر سے کوئی نئی آفت تو نہیں آنے والی. ام المومنین کی واویلا نہیں سنی؟ طلحہ و زبیر کی حیض شکنی نہیں دیکھی؟ 100,000 انبیاء آئے، کس نے حکم دیا اپنے بہائے ہوئے خون کا قصاص طلب کریں؟ کون سی آیت پر عمل کرتے ہوئے انتقام کے لیے کھڑے ہوئے؟ کوئی دین و ایمان ہے ان کا؟ میں نے کہا تھا، علی سے کہا تھا کہ تدبیر کے ساتھ آگے بڑھیں، مگر نہیں سنا. طلحہ و زبیر کے منہ کو منصب کے ساتھ بند کیا جا سکتا تھا. معاویہ اگر ایسے ہی چند روز حکومت کر لیتا تو کون سی آفت آ جاتی.
मैंने खुद अली को तदबीर और सियासत से काम लेने का मशवरा दिया, लेकिन अबुल हसन ने हमेशा की तरह सुना, मुस्कुराए और सर हिला दिया और बड़े इत्मीनान से कहा, या अदालत या गोशा नशीनी, और माविया को एक दिन के लिए भी उसके मकाम पर बाकी नहीं रखा। नहीं मालूम क्या बात है। आओ इब्ने अब्बास, हज कबूल हो। कब्बल अल्लाह। हम फकीर तो फर्जंदाने काबा के तवाफ ही में खुश हैं। उमरा की माजूली का हुक्म है। ये तो तकर्रुरियां हैं। तो क्या मुआविया को भी माजूल कर दिया? पहला हुक्म मुआविया की माजूली का था। फैसला आदिलाना है अम्मार, दानिशमंदाना नहीं। हाजी, अपने चचाजात को मसलहत और जाहिरदारी की नसीहत न करना। अली मसलहत को किसी हक पर तरजीह दे। हुकूमत बगैर मसलहत अंदेशी की नहीं चल सकती है अम्मा। इलाही तुझी से उम्मीद है। तशरीफ रखिए। उस्मान इब्ने हुनैफ, वाली बसरे। हकीम, क्या बसरे की हुकूमत तुम्हारा हक नहीं? उस्मान इब्ने हुनैफ, इब्ने हुनैफ, कहाँ है? तरद्दुद से काम मत लो उस्मान, आओ। निकलो उस्मान, जितना जल्दी हो बसरा रवाना हो जाओ। हौसला रखो उस्मान। उस्मान, तुम कांप क्यों रहे हो? ये अली की हुकूमत का हुक्मनामा है। मोहम्मद के खुदा की कसम, सिवाय अपनी गफलत के किसी भी चीज से नहीं डरता। क्या इस दारे फानी में कोई ऐसी चीज भी है जिससे डरा जाए? मरहबा उस्मान, मरहबा, खुदा तुम्हारे साथ है। सहल इब्ने हुनैफ, वाली शाम। लो साल। अम्मार, माले गनीमत की तकसीम की बजाय हमारा ख्याल करो। शहर में हर जगह शोर हो गया है कि खलीफा के कत्ल करने वाले हम बलवाई हैं। हम लोग कब तक इस शहर में अजनबियों की तरह डर डर कर फिरते रहें और छुपते रहें? हम कब तक मुहाफिजों की निगरानी में सोएंगे? अबुल हसन इस तरह हमसे क्या सौदा करना चाहते हैं? अली सौदा करने वालों में से नहीं, उन्हें ताजिर समझा है। जिसने भी नाहक खून बहाया है उससे खिसास लिया जाएगा। खलीफा का खून बहाने नहीं आए थे। फिर ये शोर शराबा क्या है? तो फिर ये तोहमत मैं अपने सर ले लूं। तुम इब्न अबू बकर, खलीफा मक्तूल की जौजा नायला की गवाही के मुताबिक तुम हादसे के दिन हमला आवरों के साथ वहां थे।
मैंने सुना है कि सबसे पहले खलीफा तक पहुंचकर उनकी दाढ़ी पकड़ने वाले भी तुम ही थे। खलीफा ने तुम्हारे कान में क्या कहा था कि जिसकी वजह से तुम लराज उठे और उनका दिफा करने लगे? नहीं मालूम। नायला की गवाही के मुताबिक वो तुम हो जो हमलावरों के साथ लड़े थे। यकीनन तुमने उनके चेहरे देखे होंगे। अब बताओ वो कौन थे जिन्होंने खलीफा तक पहुंचकर उनको कत्ल कर डाला? कातिलीन खलीफा की निशानदेही करो ताकि सबके मुंह बंद हो जाएं। खलीफा का कातिल मैं हूं। जिसे भी खलीफा के खून का इंतकाम लेना है उठाए तीर और मेरे सीने को छलनी कर दे। उठाओ तलवार, मैं हाजिर हूं। खुदा की कसम, जो लोग जख्म पे नमक छिड़क कर गड़े मुर्दे उखाड़ रहे हैं और मगरमच्छ के आंसू रो रहे हैं, उनका मकसद सिर्फ दुश्मनी के लिए है। वो लोग जो अरब के रेगिस्तान में शीश महलों के खाब देख रहे हैं और नादारों के पड़ोस में मुरगन गजाएं और बकरे भून भून के खा रहे हैं, ये सारे मौका परस लोग दुश्मन अली हैं। मेरी बहन आयशा तलहा को खलीफा देखना चाहती थी। तलहा और जुबैर हुकूमत कूफा और बसरा के ख्वाब देख रहे थे जो ताबीर न पा सके। किसके इतराज़ से डर रहे हो तुम? हम और तुम जैसे अफराद ऐसे मौका परस्त लोगों के लिए कीड़े मकोड़ों की तरह हैं जिन्हें जब चाहे कुचलते हैं। ये लोग जो खलीफे मकतूल का झूठा सोग मना रहे हैं, वो खलीफे आदिल की कमर तोड़ना चाहते हैं। अली के लिए कमर शिकन मसाइल क्या कम हैं जो तुम भी अपनी जाहिलाना चूनो चरा से उनका जिगर खून कर रहे हो? खलीफा का कातिल अरब की न दिखने वाली जाहिलियत है जो कि शायद शैतान की उम्र लेके आई है। इब्ने उदैस, गली कूचों में फिरते हुए लोगों में नफरत की बीज बोने के बजाय उजड़े हुए सहरा में जाओ, गंदुम और जौ के बीज बो, फूलो फलो। जजीरतुल अरब को जिंदगी की जरूरत है, मौत की नहीं। ठीक है, हम जाके गंदुम बोएंगे। मरहबा जनाब, मरहबा, जज़ाकुमुल्लाह खैर। उमारत निशाब वाली कूफा। उमारत इब्न शाब गायब हैं। मैंने देखा था वो खेत में हल चला रहे थे। इमाम अली अलैहिस्सलाम की हुकूमत में वालियों के इंतखाब का मयार ज़ाती सलाहियतों पर मुश्तमिल था और किसी को ख़ानदानी असर व नफूज और कबाइल व माशरती हैसियत के मुताबिक वाली नहीं बनाया गया। पैगंबर इस्लाम के बहुत से दूर और नज़दीक के असहाब और तलहा व ज़ुबैर जैसे लोगों के नज़दीक जो ख़ुद को खिलाफत का मुस्तहक समझते थे, ये मयार काबिल तहम्मुल न था। कितनी बार कहूं कि मैं तेरा बाप हूं? अली उमर, अली,
क्या अली? अली को मार डाला? नहीं, अरे बोलता क्यों नहीं? साफ साफ बता तो। अली ने तुम्हें वाली कूफा बना दिया है। वाली कूफा? ये किससे सुना है बेटा? अम्मू अम्मा से। मस्जिद में वो लिपटा कागज पढ़कर सुना रहे थे। उस्मान ने मेरा कान खींचते हुए कहा, जल्दी खबर बाबा तक पहुंचा दो। मैंने पूछा क्या हुआ तो उन्होंने कहा कि तेरे बाबा वाली कूफा मुकर्रर किए गए हैं। मैंने पूछा कि ये क्या होता है तो उन्होंने जवाब दिया, अमीर बेटा अमीर। अब मेरे लिए जर्द रंग के चमड़े वाले जूते खरीदेंगे बाबा? नहीं नहीं खरीदेंगे। अमीर दादा कभी पापा रहना देखा है? अली की हुकूमत में तुम मौजूदे देखोगे मेरी जान। कभी नंगे पैर अमीर को भी देखा है? कम से कम सुई तो देते जाएं, पैर से कांटा तो निकाल लूं। अगर तेरे लिए मैं चमड़े के जूते खरीदूं तो जरूर तेरी बहन भी अपने लिए गले का हार मांगेगी। वो रास्ता कूफा जाता है, हमें बसरा जाना है। हाँ अम्मार, अबुल हसन ने इराक की दो आरास्ता बहनों कूफे और बसरे के लिए हम दो पाप रहना शोहरों को भेजा है। इन दोनों शहरों की दिलरुबा फसलें हज़रत आदम व हव्वा की आजमाइशी गंदम की तरह हैं। अगर तुमने ज़रा सी भी खा ली तो याद रखो विलायत अली की बहिश से निकल जाओगे मोमिन। अपनी आँखें और दिल संभाल कर रखो। हम दोनों अबुल हसन की कलाइयों की तरह हैं। जिस तरह घोड़ा अपने सवार को पहचानता है, ये फितीन कूफे और बसरे वाले भी अपने वालियों को समझते हैं। अगर देखो आला कीमती लिबास, उम्दा नालैन और मुरक्कन गज़ाएं तुम्हें पेश की जाएं, तो जान लो कि तुम्हें काबू करना चाहते हैं। लगाम हाथ से छूटने न पाए मोमिन। जिस दिन से अबुल हसन ने ये मनसब मुझे सौंपा है, न नींद आती है न भूख लगती है। ये मुअम्मा मेरी समझ में नहीं आता। कैसा मुअम्मा? यही कि तलहा और ज़ुबैर के होते हुए अली ने हम जैसों का इंतखाब क्यों किया जो उमरा से बिल्कुल शबाहत नहीं रखते। हमने तो अपनी सवारी भी पड़ोसियों से कर्ज ली है, तो क्या इन हालात में लोग हमारी सुनेंगे? इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम। खुदा की कसम अली खुद कुरान नातिक हैं, वो बेहतर जानते हैं। खुदा हाफिज इब्न शहाब। खुदा हाफिज बरादर। फी अमानिल्लाह बूढ़े सरदार। इन सफेद बालों को न देखो, दिल मेरा जवान है। दिल इश्क से जवान रहता है हकीम। दिल में क्या रखते हो? इश्क अली मोमिन, यही तो हमारे लिए सआदत है। काश मालिक अश्तर भी साथ आए होते। मालिक ही ने तो कूफे की राह हमवार की। अगर मैंने अपने उमूर को बखूबी अंजाम न दिया तो अबुल हसन पर बोझ बन जाऊंगा। फी अमानिल्लाह। Thank you.
कहाँ जा रहे हो? अगर खुदा ने चाहा तो कूफा। कूफा क्या करने जा रहे? विलायत के लिए। विलायत या तिजारत? इस हुलिये से तुम्हें क्या लगता हूँ, ताजर या वाली? कौन तुम? अमीरों के नौकर लगते हो। तो हमारे रास्ते से हट जाओ। जरूर। सामान खाली करो इसका। कहाँ हाकिम हो? कपड़े बदल लिए ताकि पहचाने ना जाए। तलाशी लो इनकी। लाओ माल, निकालो निकालो। ये तो कुछ नहीं, पीतल है। पूरा पीतल तो नहीं, हमारी पहुंच यहीं तक है। लोहे और पीतल के सिवा इनके पास कुछ भी नहीं है। ऊंट ले जाएंगे इनके। ऊंट पड़ोसी की अमानत है, जान दे दूंगा, लेकिन अमानत में खयानत नहीं होने दूंगा। तो जैसा अमीर नहीं देखा। चलो। अरे भाई रुक जाओ, चोरी क्यों करते हो? छोड़ो इस काम को, चलो मेरे साथ, मैं तुम्हारा पेट भर दूंगा। किस्मत देखो हमारी, तू वाकई अमीर है या पागल? कूफा चलो, वहां तुम्हें खुद मालूम हो जाएगा। सलाम अलैकुम जमीयन। जबान तो नहीं रखते, इशारे से मस्जिद का रास्ता ही बता दो। शेख, जाओ तुम मदीने वापस चले जाओ और अली से कह दो कि कूफे वाले अबू मूसा अशअरी की बयत करते हैं। अगर मैं भूला नहीं हूं तो तुम वही पैगंबर असदी तो नहीं हो? क्या तुम वही अजूबा नहीं जिसने खुदा की तखलीक करते हुए अपनी जानिब से कुरान लिख डाला? क्या हुआ, खुदा ने कोई नया पैगंबर तो नहीं भेजा जो तुम इस तरह हसादत कर रहे हो? इब्ने खुइल, मैं और मेरे साथी जो बराबर अखलास के मुरीद हैं, मोजज़े के तौर पर कुछ तो दिखाओ ताकि हम सब तुम्हारी राह पर ईमान लाएं। चलो पानी का कूजा ही सही, या रोटी और खजूर हो, फटा हुआ टाट ले लो, या दरख्त का साया ही सही, कुछ नहीं तो सलाम का जवाब ही दे दो। क्या ऐसा नहीं है? तुम तो फसाहत और बलागत के अंदाज से वाकिफ हो, तानों से मुझे रुस्वा नहीं कर सकते। मेरी आयात का मौजजा वही जानते हैं जो शेरो अदबो हिकमत से आशना हो। मेरी जबान तुम नहीं समझोगे, बद्दू अरब की जबान शमशीर होती है। दौड़ जाओ वरना तुम्हारे सर को कलम करके कूफियों की जानिब से अली को तोहफे में रवाना कर दिया जाएगा। अगर अरब की जबान को पानी से तशबीह दें तो 40 पत्थर की चक्कियों को भी घुमा देगी। ऐ बंदे खुदा, इस लावारिस दुनिया में हर एक
अपने दिल और अक्ल का पैगंबर है। जुन्दब, इस पैगंबर को तुम समझाओ। मेरे अगर टुकड़े टुकड़े भी कर दिए जाएं तो मौला के हुक्म को पुष्ट नहीं दिखाऊंगा। वापस चले जाओ, खुदा के वास्ते चले जाओ। मैं जितना नसीहत कर सकता था कर चुका। ये लोग नसीहत नहीं समझते, सिर्फ तलवार की जबान जानते हैं। अली से कहो कि हुक्म दें, फिर देखना कूफे में बेटा बाप पर तलवार उठाएगा। रास्ता दो, अबू मूसा आ रहे हैं। अलैकुम सलाम। यमना शाह, तुम अली से कह दो कि कूफे वालों की बैत मैं खुद ले लूंगा। अबुल हसन की बैत के तालिब हो तो मेरा रास्ता क्यों रोकते हो अशरी? देख लो, ये है हुक्म अली, उनकी मोहर भी लगी है। देखो। ओ अरब, तुम क्यों नाराज होते हो मोमिन? कूफे वालों ने मुझे जबरदस्ती रिदाए रियासत पहना दिया है। मैं तो इस बुढ़ापे में अपनी आखिरत संवार रहा हूं। मुझे दुनियावी मुआमिलात और रियासत से कोई दिलचस्पी नहीं है। अगर ये लोग सुनने वालों में से होते तो जरूर मेरा पीछा छोड़ देते। उनके साथ तो मुझे पिदराना गुफ्तगू करनी पड़ती है। जब तक इन्हें वादा ना करो ये अपना मुंह भी नहीं धोते। अली से कहो कि कूफे की निस्बत परेशान न हो, फकत चंद रोज अबू मूसा को मोहलत दें। जब कूफियों की बैत हासिल कर लूं तो जिसको चाहे रवाना कर दें। हम तो सरतापा अली के इताअत गुजार हैं। ओ शरी, हम लोग क्या नामहरम है जो तुम औरतों की तरह ये क्या चुपके से खुसुर फुसुर कर रहे हो? ऊंची आवाज में कहो ताकि सब सुने। मुआमिला कर रहे हो या मुजादिला? हर दो सूरत में तुम्हारा कोई दखल नहीं है अबा खुताम, चाहे मुआमिला करूं या मुजादिला। जान लो कि जीत मेरी होगी। तुम तो अभी अभी उस बेफायदा और मुश्किलावर जंग से लौट आए हो। दुनिया को तुम अपनी नजर से देख रहे हो। तुम्हारा मुफाद उसी में है कि तुम लोगों से दूर रहो। अगर इस बरादर अरब के साथी खलीफे मक्तूल के कातिलों की तलाश में हूं तो तब क्या करोगे? कोई सबूत है तुम्हारे पास कि तुम बेगुनाह हो? हाथ न लगाओ। खबरदार अगर दोबारा लड़े। चलो खाओ। तुम नहीं खाओगे? चलो तुम खा लो। तू क्यों नहीं खा रही है बख्तुन नसर? वादा किया है तो वफा करो,
मोमिन तो अपने कौल का सच्चा होता है, आखिर कब तक तुम मेरे साथ ऐसे टाल मटोल करते रहोगे? बाप का खोया हुआ विरसा मांग रहे हो? ठीक है, मैंने तुमसे वादा किया है, जिस तरह खुदा एक है मेरी जबान भी एक है। तुमने अगर खलीफा को कत्ल किया है तो खलीफा के कातिल को क्यों तलाश कर रहे हैं? तुम साबित करो कि तुमने मारा है, फिर मैं ना मर दूं अगर खुदाम का हाथ तुम्हारे हाथ में ना दूं। कैसे साबित करो? मुझसे पूछ रहे हो? नामुमकिन शर्त इंसाफ नहीं है मोमिन। काश के खुदाम का मेहर मेरा खून करार देते तो मैं अपनी जिम्मेदारी को खूब समझता। खलीफा का कातिल या उसका जानशीन हो या कम से कम किसी इलाके का अमीर। वरदान जी बानो, आशिक अपने माशूक के सामने मुनकसर होते हैं और मगमूम भी। खलीफा को तुमने मारा है? नहीं बानो, नहीं। क्यों? डर गया था। किस बात से डर गए थे? डर गया था कि कातिल खलीफा को मार दिया जाएगा। देख रही हूं कि अभी तक खुद को नहीं भुलाया है। जाओ वरदान, शायद मुस्तकबिल बईद में तकदीर हमें एक दूसरे से मिला दे। मेरी जिंदगी को बेआसरा न छोड़ो बानो। जाओ वरदान, मेरे बारे में सोचो। अब आप क्या सोच रही हैं? उस फसाद के बारे में जो जल्द ही होने वाला है। सचमुच उस फसाद का जिम्मेदार कौन है? सबके जहन में यही सवाल खटक रहा है कि खलीफा को किसने कत्ल किया। उम्मुल मोमिनीन मक्के में यही सवाल पूछती हैं। तलाव जुबैर मदीने में अली को कसूरवार ठहराते हैं। और शाम में माविया किसको सोच रहा है वो खुदा ही जानता है। अबायजीद लश्कर शाम के होते हुए खलीफा का पेट फाड़ के मार दिया गया। अगर जंग का हुक्म दिया होता तो अमीर शाम के गिरिया औजारी की नौबत ना आती। मुझे आपके चचाजाद भाई के खून भरे पैरहान के बजाय हिजाज से आपकी बैयत की खबर लानी चाहिए थी। रात इतना गहरा है कि 100 लश्कर बद्र को भी निगल सकता है। जरूरत चारा जोई की है, पहले तदबीर फिर शमशीर है। क्या समझते हो लोग किसकी बयात करेंगे? खलीफा के कत्ल के बाद हिजाज वाले ऐसे हाथों के तलाश में थे जो खून खलीफा से आलूदा ना हो, लिहाजा वो अली के हाथ थे जिन्होंने खलीफा का दिफा किया। तो अली अब खलीफा है, तुम चालाक और होशियार सरदार हो, यकीन करते हो कि बलवाई अली की जुल्फकार का मुकाबला कर सकते हैं? अली ही ने महसरा तोड़कर
प्यासे खलीफा तक पानी भी पहुंचाया। सितारे आजकल हमारी किस्मत के गिर्द चक्कर लगा रहे हैं। खून खाही के लिए तो खून बहाया जाता है। इस बूढ़े और नातवान आदमी का खून बहाया गया है कि जिस पर लकड़ी और पत्थर की आंखें भी गिरिया कर रही हैं। अलम बनाओ उसका, हर जगह हर मिंबर पर कुछ वो बाजार में लेकर जाओ। आज के बाद यही सुर्ख और सफेद कमीज हमारे लश्कर का अलम होगा। मरसिया खानी बर्पा करो नौमान। जी अमीर। सुनो, फौरन फलस्तीन कासिद रवाना करो और अमरे आस को पैगाम दो कि अगर उसके हाथ में पानी का कासा भी हो तो रख दे और फौरन शाम पहुंचे।